हेलो बच्चों, आज हम लेकर आए हैं यमी यमी आइसक्रीम्स। क्या आप रेडी हो टेस्टी आइसक्रीम्स के नाम सीखने के लिए? चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, ये है वनीला आइसक्रीम। यह बहुत ही क्रीमी और मुलायम होती है। यह बच्चों को बहुत पसंद आती है। ये है बच्चों चॉकलेट आइसक्रीम। यह है बहुत ही मीठी और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। बच्चों, ये है स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। यह बहुत ही गुलाबी गुलाबी और फ्रूटी आइसक्रीम होती है। और ये है बच्चों मैंगो आइसक्रीम। यह आम जैसा मीठा मीठा स्वाद देती है। ये है बच्चों बटर स्कॉच आइसक्रीम। इसमें क्रंची क्रंची टुकड़े होते हैं। ये है बच्चों ब्लैक करंट आइसक्रीम। यह बहुत ही खट्टी मीठी और मज़ेदार आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों पाइनएप्पल आइसक्रीम। यह बहुत ही फ्रेश होती है। बच्चों, यह है ऑरेंज आइसक्रीम। यह खाने में चटपटी और बहुत ही मज़ेदार आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों ब्लूबेरी आइसक्रीम। यह खाने में मीठी और ब्लू रंग की होती है। यह है बच्चों मिंट आइसक्रीम। यह खाने में मीठी और रिफ्रेशिंग होती है। यह है बच्चों कॉफ़ी आइसक्रीम। इसका स्वाद थोड़ा अलग और यमी होता है। यह है बच्चों कोकोनट आइसक्रीम। यह बहुत ही हल्की और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। यह है बच्चों कैरमल आइसक्रीम। यह खाने में बहुत ही मीठी और क्रीमी आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों रास्पबेरी आइसक्रीम। यह खाने में खट्टी मीठी और मज़ेदार आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों कीवी आइसक्रीम। यह हरे रंग की और सुपर टेस्टी आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों बनाना आइसक्रीम। यह बहुत ही स्मूथ और मीठी आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों ग्रेप्स आइसक्रीम। यह बहुत ही रसदार और यमी आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों वाटरमेलन आइसक्रीम। यह बहुत ही ठंडी ठंडी और रिफ्रेशिंग आइसक्रीम होती है। ये देखो बच्चों, ये है पिस्ता आइसक्रीम। यह बहुत ही स्वादिष्ट और क्रंची आइसक्रीम होती है। यह है बच्चों कुल्फी आइसक्रीम। यह बहुत ही गाढ़ी और सबसे ज़्यादा यमी होती है। ये देखो बच्चों, यह है चीकू आइसक्रीम। यह बहुत ही क्रीमी और खाने में मीठी आइसक्रीम होती है। बच्चों, ये देखो, यह है जामुन आइसक्रीम। यह खाने में बहुत ही खट्टी मीठी और टेस्टी आइसक्रीम होती है। ये देखो बच्चों, यह है पीच आइसक्रीम। यह काफ़ी जूसी और खाने में सॉफ्ट आइसक्रीम होती है। ये देखो बच्चों, यह है ड्रैगन फ्रूट्स आइसक्रीम। यह बहुत ही कलरफुल और खाने में अलग ही टेस्ट होता है। ये देखो बच्चों, यह है एप्पल आइसक्रीम। इसे हिंदी में सेब आइसक्रीम भी कहते हैं। यह बहुत ही रिफ्रेशिंग और मीठी आइसक्रीम होती है। बच्चों, ये थी हमारी 25 सुपर टेस्टी आइसक्रीम। अब आप बताइए, आपने इनमें से कौन सी आइसक्रीम खाई है और कौन सी नहीं खाई? ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 पक्षियों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। चलिए शुरू करते हैं। यह स्पैरो है। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं और यह एक छोटी सी चिड़िया है जो घरों के आसपास रहती है। यह क्रो है। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा बहुत ही समझदार पक्षी होता है। यह पैरट है। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता
हरे कलर का सुंदर पक्षी है। यह पीकॉक है। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है और बारिश के दिनों में यह पंख फैलाकर नाचता है। यह पीजन है। पीजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर शांति का प्रतीक होता है और यह अपने घोंसले में प्यार से रहता है। यह ईगल है। ईगल को हिंदी में गरुड़ या बाज कहते हैं। यह बहुत ही ताकतवर पक्षी है। यह डक है। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख पानी में तैरना पसंद करती है। बच्चों, यह आउल पक्षी है। इसे हिंदी में उल्लू कहा जाता है। यह रात में जागता है और इसे बुद्धिमान पक्षी कहा जाता है। यह हैन है। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी अंडे देती है और अपने चूजों की अच्छे से देखभाल करती है। यह रूस्टर है। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। मुर्गा सुबह सुबह बांग देता है, जिसकी आवाज़ से सबको सुबह होने का पता चलता है। यह स्वान है। इसे हिंदी में हंस कहते हैं। यह बहुत ही सुंदर और शांत रहता है। इसे सफेदी का प्रतीक कहते हैं। यह क्रेन है। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। यह लंबी टांगों वाला पक्षी है। यह तालाब के किनारे खड़े होकर मछलियां पकड़ता है। यह वल्चर है। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। यह प्रकृति का सफाई कर्मचारी है। यह मरे हुए जानवरों को खाकर वातावरण को साफ करता है। यह वुडपेकर है। इसे हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। यह पेड़ के ऊपर चोंच मार मार कर कीड़े निकालता है। यह कुकू है। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कोयल की आवाज बहुत ही मीठी होती है। यह किंगफिशर है। इसे हिंदी में राम चिड़ैया कहते हैं। यह नीले रंग की बहुत ही सुंदर चिड़िया है। यह पानी में झपट्टा मारकर मछली पकड़ लेती है। यह फाल्कन है। इसे हिंदी में बाज कहते हैं। बाज सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है। यह हवा में बिजली की तरह उड़ता है। यह पेंगुइन है। इसे हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। यह ठंडी जगहों में रहता है। इसे उड़ना नहीं आता, लेकिन यह तैरता बहुत अच्छा है। यह फ्लेमिंगो है। इसे हिंदी में राजहंस कहते हैं। राजहंस गुलाबी रंग का एक सुंदर पक्षी है। यह झील में एक पैर पर खड़ा रह सकता है। यह ऑस्ट्रिच है। इसे हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। यह उड़ नहीं सकता, लेकिन बहुत तेज दौड़ सकता है। तो बच्चों, आज हमने सीखा 20 पक्षियों के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में। हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 टेस्टी हेल्दी फ्रूट्स के नाम हिंदी और इंग्लिश में। क्या आप रेडी हो? चलिए शुरू करते हैं। ये देखो बच्चों, ये है एप्पल। इसे हिंदी में सेब कहते हैं। यह खाने में मीठा, हेल्दी और लाल कलर का होता है। ये है मैंगो। मैंगो को हिंदी में आम कहते हैं। इसे फलों का राजा कहते हैं। यह खाने में बहुत ही मीठा और स्वादिष्ट लगता है। ये है बनाना। बनाना को हिंदी में केला कहते हैं। केला खाने से हमें ऊर्जा मिलती है और यह बंदरों को बहुत पसंद आता है। यह है ऑरेंज। ऑरेंज को हिंदी में संतरा कहते हैं। इसमें विटामिन सी पाई जाती है और यह हमें बीमारियों से बचाता है। यह ग्रेप्स है। ग्रेप्स को हिंदी में अंगूर कहते हैं। यह छोटे छोटे गोल फल होते हैं। बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं। यह पाइनएप्पल है। पाइनएप्पल को हिंदी में अनानास कहते हैं। यह ऊपर से कांटेदार और अंदर से काफी रसदार होता है। यह वाटरमेलन है। इसको हिंदी में तरबूज कहते हैं। इसमें बहुत सारा पानी होता है। यह गर्मियों में शरीर को ठंडा रखता है। यह मस्क मेलन है। इसको हिंदी में
खरबूजा कहते हैं। इस फल को खाने से ताजगी मिलती है। यह बहुत ही मीठा फल होता है। यह स्ट्रॉबेरी है और इसे हिंदी में स्ट्रॉबेरी ही कहते हैं। यह लाल और मीठी होती है। यह बच्चों को बहुत पसंद आती है। यह पियर है। इसको हिंदी में नाशपाती कहते हैं। यह खाने में नरम और मीठी होती है। यह सेहत के लिए अच्छी होती है। यह पीच है। पीच को हिंदी में आड़ू कहते हैं। यह हल्के गुलाबी रंग का फल होता है और यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। यह चेरी है। इसे हिंदी में चेरी ही कहते हैं। यह छोटी छोटी लाल होती है और इसे केक की सजावट में काम में लेते हैं। यह कीवी है और इसे हिंदी में कीवी ही कहते हैं। यह बाहर से भूरी और अंदर से हरी होती है। यह बहुत ही हेल्दी फल होता है। यह कोकोनट है। कोकोनट को हिंदी में नारियल कहते हैं। नारियल में ठंडा पानी होता है। नारियल हमें ताजगी देता है। यह लेमन है। लेमन को हिंदी में नींबू कहते हैं। यह खाने में खट्टा होता है। इससे स्वादिष्ट शरबत बनता है। यह कस्टर्ड एप्पल है। इसे हिंदी में सीताफल कहते हैं। सीताफल खाने में बहुत मीठा होता है। इसके बीज काले होते हैं। यह पपाया है। पपाया को हिंदी में पपीता कहते हैं। यह पेट के लिए अच्छा होता है और पाचन में मदद करता है। यह फिग है। फिग को हिंदी में अंजीर कहते हैं और यह सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। यह सूखा और ताज़ा दोनों मिलता है। यह लीची है और लीची को हिंदी में लीची कहते हैं। यह मीठी और रसदार होती है और यह गर्मियों में मिलती है। यह पोमेग्रेनेट है और इसे हिंदी में अनार कहते हैं। इसके दाने छोटे छोटे लाल होते हैं। यह खून बढ़ाने में बहुत मदद करते हैं। तो बच्चों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।